सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन का बटन दबाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन अपने मोबाइल पर पाने के लिए। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। आप सभी दोस्तों का स्वागत है हमारी वीडियो में। दोस्तों, मैं बोल रहा हूँ मोहम्मद अयूब सेठी। आज मैं आपको जैक प्लेयर के बारे में बताऊंगा। जैक प्लेयर की धार किस प्रकार लगाते हैं और उसमें कौन सा ब्लेड बंधना चाहिए, मैं इसको आपको पूरी जानकारी दूंगा। आइए शुरू करते हैं। मैं आपसे बात कर रहा था जैक प्लानर के बारे में। ये मेरे पास जैक प्लानर है। इसमें जो इसकी MRP रेट है ये 700 रुपये का आया है और ये जो मेरे पास है ये RSI का कंपनी का है। और इसमें जो ये ब्लेड आता है, स्टील का ब्लेड आता है, इसमें हम जो काम करते हैं वो सनमाइका वगैरह के कार्य में यूज करते हैं। जहाँ पर आप सनमाइका वगैरह लगाते हैं उसकी धार बनाने के लिए हमारे पास जो इसमें स्टील का ब्लेड है, अगर इसको इसमें चलाते हैं इसमें दंता पड़ जाता है और कार्य पूरा नहीं हो पाता। मेरे पास डायमंड का ब्लेड है जो कि राहुल कंपनी के नाम से है, जो कि मैंने इसको मार्केट से खरीदा है। वो 150 रुपये का खरीदा है और जो इसकी धार लगती है वो डायमंड पथरी पर लगती है, जो कि मेरे पास है 9 जैक के नाम से पथरी है, डायमंड स्टोन, जिसकी लंबाई 6 इंच है और चौड़ाई 2 इंच है। मैं आपको इसका धार लगाकर दिखाऊंगा किस प्रकार धार लगाते हैं और किस तरह से लगाना चाहिए। दोस्तों, जैसा कि मैं धार लगा रहा हूँ, हमारी डायमंड तेग पे बाल आना लग रहा है और हम बारी बारी से इसमें पानी डाल रहे हैं और जब इस पे बाल आ जाएगा इस प्रकार हम इसको इस तरह से रगड़ेंगे। दोस्तों, मैंने अपने ब्लेड की डायमंड की धार लगा दी है और मैंने इसका पाला भी इस साइड ही उतारा है और हम इसको पलटेंगे। इधर से प्लास्टिक लगी हुई होती है, इसको थोड़ा फिनिशिंग देने के लिए ब्लेड को जो उस पर हल्का फुल्का बाला रह जाता है हम उसकी फिनिशिंग करेंगे। दोस्तों, मैंने अपने डायमंड ब्लेड की धार लगा दी है और इससे पहले हमारे पास जो कंपनी से डायरेक्ट रंदा आया था तैयार हुआ, उसमें ये आपका स्टील का फनर था और ये स्टील का फनर सादा होता है, यानी कि डायमंड नहीं होता और हमें इसके लिए डायमंड ब्लेड लेना होता है और मैंने इसकी धार लगा दी है। आइए मैं आपको इसकी सेटिंग कर दिखाता हूँ किस तरह से सेटिंग करते हैं।
आपको डायमंड ब्लेड की दाढ़ लगा कर दिखाई डायमंड पतरी पे। आप जब डायमंड पतरी पे दाढ़ लगाएंगे आपको पानी भी लगाना है, और ये जो आपको जाली चमक रही है पतरी में, इस तरफ आपको दाढ़ लगानी है, यानी कि दस्ता चीरना है और बाला भी इसी पे लाना है। जब आपका बाला आ जाएगा आपको इसी तरफ भी आपको बाला भी ताड़ना है, और जब आपकी दाढ़ लग जाएगी आपको जो नीली साइड है प्लास्टिक की, आपको इस पर दोबारा जिस हम दाढ़ लगाते हैं और बाला उतारते इस तरह से आपको घिसना है, इससे कि आपकी दाढ़ मुकम्मल हो जाएगी। दोस्तों कैसा लगा आपको मेरा तरीका दाढ़ लगाने का? मैंने आपको पूरा तरीका बताया। आपको कमेंट करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और अगर आप चैनल पर नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं। दोस्तों आप तक मेरे से पहुंचने के लिए इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, मैं आपसे आसानी तक पहुंच जाऊंगा। जब तक के लिए इजाजत, धन्यवाद।